बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमने अक्सर सुना होता है खूनी चांद के बारे में और उसके हवाले से जो पेशन गोई है उसके बारे में, और आपको ये भी पता है कि कौन लोग हैं जो खूनी चांद का इंतज़ार करते हैं। लेकिन ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं, आपकी स्क्रीन पर लगातार आ रहे हैं, ये खूनी चांद नहीं है, ये खूनी सूरज है। और ये असल में नज़र का धोखा है। और ये आपको जो सूरज नज़र आया है, ये लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया के अंदर नज़र आया है। और ये बिल्कुल रेड कलर का, इसको नाम अब दिया गया है कि खूनी सूरज नमूदार हो गया है। और ये जो खूनी सूरज है, ये बेसिकली एक बहुत बड़ी तबाही की निशानी है। और 2025 का जो आगाज़ है और उसमें ये जो तबाही हुई है, ये असल में अमेरिका से शुरू हुई है और ये पूरी दुनिया को अब लपेट में लेने वाली है। और इस सूरत हाल में ये 2025 इस वक्त का जो साल है, वो शायद दुनिया जिस तरह 2020 को नहीं भूली, 2025 को नहीं भूलेंगे। और 2026 में हम जब दाखिल होंगे तो दुनिया ये कहेगी कि शायद 2020 जिसमें सब बंद हो गए थे घरों में, उस वक्त लॉकडाउन था और बहुत सारी चीज़ें थी, वो साल शायद बेहतर होगा जो 2025 की इस वक्त सूरत हाल और उसके बारे में बात की जा रही है। यानी हम शायद ऐसा लग रहा है कि किसी एक बड़े इवेंट की तरफ बढ़ रहे हैं और ये मामला हो रहा है। सीन जो हुआ है वो बड़ा ख़तरनाक है। ये आप ज़रा सबसे पहले मनाजिर देखिए। ये जो शख्स है, आप इमेजिन करें कि आप उसकी जगह पर खड़े हुए हैं और आपके घर में, घर के बाहर, हर जगह पर आगे पीछे दाएं बाएं आग लगी है और आप वहाँ से भाग रहे हैं। और आग ऐसी है, ये लोग कर क्या रहे थे? ये लोग कॉल्स कर रहे थे 911 को, फायर फाइटर्स को, और लगातार कॉल्स कर रहे थे कि आपने आना है, आना है, आना है। जब इन्होंने कॉल स्टार्ट की तो उस वक्त आग दूर दूर तक नहीं थी। हैरान कुन तौर पर जो ये सारे वहाँ पर बता रहे हैं, जो भाग रहे हैं और मौत सामने है और वो भाग रही है। यानी आपको ऐसा लगेगा कि मौत इनके पीछे पीछे जा रही है और वो उसे जान छुड़ाने के लिए भाग रहे हैं। दुनिया में कोई इंसान ऐसा नहीं है कि जो मौत से भाग सके और कामयाब हुआ हो। ये तारीख में कभी भी ऐसा नहीं हुआ। मौत जब आती है तो आप जहाँ मर्जी छुप कर बैठे हो, वो आपको दबोच लेती है। इस सारी सूरत हाल में भी ये लोग क्या बता रहे हैं, वो ज़रा सुनने वाली बात है। वो कह रहे हैं कि जब आग लगी है तो सबसे ख़तरनाक मामला ये है कि ये उनको ये लगता है कि एक रस्म अदा की गई है इब्लीसियत के लिए। असल में जो आग होती है, ये जो शैतानी फोर्सेस होती हैं, उनके लिए बड़ी कारआमद होती है। उनको इनवाइट करने के लिए, उनको इस तरह की तबाही, फियर, एंगर, गुस्सा, बर्बादी, ये तमाम चीज़ें आपको नज़र आती। जैसे एक हदीस का मफहूम है कि ज़माने आखिरत से पहले अल्लाह पाक इस दुनिया से रहम उठाना शुरू कर देंगे। ये जो रहम होता है, ये अब तक जो सब कुछ हम लोग बचे हुए हैं, हमारी ज़िंदगियों में हमें कुछ ना कुछ मिल रहा है, हम लोग तरक्की भी करते हैं, मुश्किलात भी हैं, उससे निकलते हैं, ये सिर्फ अल्लाह के रहम की वजह से। जब रहम उठना शुरू हो जाता है तो फिर समझ लें हर तरफ आपको तबाही, बर्बादी और उसके आसार नज़र आते हैं। तो अब ये जो सूरत हाल इस वक्त हो रही है, जब आप इस तरह की आग लगती है, इस तरह की जो फोर्सेस होती हैं, उनको ये आग, ये चीज़ें पावरफुल होने के लिए बड़ी ज़रूरी होती हैं। तो इस सूरत हाल में वहाँ के लोग कह रहे हैं कि अब अमेरिका में आम रूटीन के अंदर लोग किसी भी बात को तस्लीम करने को तैयार नहीं। इसकी मिसाल ले लें आप। वो ये वहाँ पर कह रहे हैं कि शैतानी फोर्सेस को बुलाने के लिए ये सारे का सारा काम हुआ है। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं। अब जाहिर सी बात है, ऐसी चीज़ों का एविडेंस तो कोई नहीं होता। उसकी मिसाल क्या वो देते हैं। अब मिसाल के तौर पर आप ये देखें कि ये यानी जहाज़ आ रहे हैं, जो छोटे से हेलीकॉप्टर फायर फाइटर्स के होते हैं या छोटे से जहाज़ होते हैं, वो आकर पानी वहाँ पर फेंकते हैं। अब आपको बज़ाहिर नज़र आएगा कि यार क्या बात है, वो देखो कैसा कमाल पायलट है, बड़े खूबसूरत तरीके से वो आग बुझा रहा है। लेकिन वो लोग कह रहे हैं कि हुआ ये है कि पानी ख़त्म हो गया वहाँ पर, और अचानक से पानी ख़त्म हो गया और हमें नहीं पता चला। फायर फाइटर्स की जो गाड़ियाँ हैं, उनको लोग कॉल्स करते रहे कि आग आ रही है, अभी आग स्टार्ट हुई थी, तो वो आग आ रही है। तो उनके नंबर्स ख़राब हो गए, नंबर्स बिजी तो नहीं थे, यानी मिलना ही बंद हो गए। इतनी कॉल्स गई और गाड़ियाँ आई ही नहीं। जब आग पूरी तरह लपेट में ले गई, हर चीज़ मुकम्मल तौर पर राख का ढेर बनना शुरू होगी, खूनी सूरज के तौर पर चीज़ें नमूदार होना शुरू हो गई, तो तब ये गाड़ियाँ आई और टू लिटिल टू लेट वाला सिलसिला हो गया। यानी उसके बाद ये ऐलानात होना शुरू हो गई कि 1400 फायर फाइटर्स आ गए हैं,
वो जी छोटे से हेलीकॉप्टर्स भी आ रहे हैं, वो जी जहाज आ रहे हैं, वो जी प्राइवेट जेट्स आ रहे हैं, पता नहीं क्या कुछ आ रहा है, आग बुझाने की कोशिश कर रही है। तब हुआ जब सब कुछ राख का ढेर बन गया। अब आप इमेजिन करें कि लोग वहां से घरों में बैठे हुए हैं, कोई पागल होगा जो अपने घर में बैठा होगा और जब आग आ रही होगी। उससे भी ज्यादा खतरनाक सूरत हाल क्या है? खतरनाक सूरत हाल ये है कि वहां पर लोग ये कह रहे हैं कि हमें ये पता था कि अचानक से हमें, यानी कई दहाइयों से हमारी इंश्योरेंस में ये चीज़ कवर थी कि जैसे ही आग कोई लगेगी, आपका घर तबाह होगा या कुछ होगा, तो आपको पूरे का पूरा क्लेम किया जाएगा। उन्होंने कहा ठीक 1.5 से 2 हफ्ते पहले अचानक से हमारी जो इंश्योरेंस पॉलिसी थी उसमें उन्होंने एक क्लॉज खत्म कर दी और उन्होंने कहा कि अगर आग लग जाती है, आग लगने की सूरत में आपका घर, एरिया या कोई चीज़, आपको क्लेम नहीं मिलेगा। अब वहां पर लोग सारे, उन्होंने इस बात को शायद इतना सीरियस नहीं लिया उस दफ़ा। उन्होंने कहा ये पता नहीं, शायद कोई सूरत हाल है, पता नहीं चेंज हो गया है, क्या वजह है, क्या सूरत हाल है। आम रूटीन में जाहिर सी बात है ऐसा तो होता नहीं है कि हर रोज़ आग लगनी है, ये रेयर ही होता है कभी कि लगेगी आग। उन्होंने, लोगों ने उस वक्त ज़्यादा ना इस पर कोई एहतजाज किया ना कुछ हुआ। और 1.5 से 2 हफ्ते के बाद आप ये देखिए आग लगी है और उसने पूरे का पूरा, यानी लॉस एंजलिस में अगर आप देखें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि मैलिबो में हुआ क्या है। आपको पता है मैलिबो के नाम के ऊपर दुनिया भर के अंदर कैसी कैसी सोसाइटी, कैसी कैसी जगह और उनके बीचेस के नाम के ऊपर पता नहीं क्या कुछ दुनिया के अंदर मशहूर है। तो इस सूरत हाल में वहाँ पर आग लगी है और आग लगने के बाद सबसे पहले जो काम हुआ, इंश्योरेंस वाला काम तो हुआ ही है, लोगों ने वहां पर ब्लू लाइट्स देखी हैं। तो कह रहे हैं ब्लू लाइट्स देखी, आसमान से हमें ब्लू लाइट्स नजर आई है और वहां पर कुछ आग और ऐसी कोई सूरत हाल है। हम कॉल्स करते रह गए, फायर फाइटर्स नहीं आए, पानी कम पड़ गया है, पानी खत्म हो गया अचानक से। अब वहां पर रुख भी मोड़ दिए गए। यानी कैसे हो सकता है कि अचानक से सारे काम, ये ऐसी सूरत हाल ही है जैसे आपको पता बहुत सारे कत्ल हो जाते हैं और पता चलता है एन मौके के ऊपर सीसीटीवी फुटेज खराब होगी और उसके बाद उसको कवर अप और ये चीज़ें। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर पहले कहा गया थे 30,000 लोग, अब लाखों के हिसाब से लोगों को वहाँ से निकाला गया है और लोग इस बात को तस्लीम करने को तैयार नहीं। वो कहते हैं शैतानी ताकतों के लिए ये कोई काम हुआ है। और हमें यहाँ पर ये बताया गया था कि जब हमारा राब्ता हुआ कि गाड़ियाँ आ रही हैं, गाड़ियाँ आप तक पहुँचेंगी, लेकिन कोई वहाँ पर नहीं आया, किसी ने हमें नहीं बताया और हम इंतज़ार करते रह गए। हम घरों में थे, जब ऐन मौके के ऊपर हमें लगा कि मौत अब हमारे सामने है, तो वहाँ से वो भागे दौड़े और जो हाल हुआ है आप उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। अब वहाँ की सूरत हाल ये है कि तहकीकात और बाकी चीज़ें तो छोड़े हैं, वहाँ पर मामला ये है कि वो कह रहे हैं कि जो ज़मीन है ये असल में आपकी नहीं है, ये घर आपने बनाया हुआ है, फलाना है, ये सब कुछ है। अब मिसाल के तौर पर एक शख्स है जिसने वहाँ पर घर बनाया है या लिया है, कोई घर लिया है किसी, तो वो कह रहे हैं कि आपने घर लिया था, ज़मीन आपकी नहीं थी, ज़मीन गवर्नमेंट की है और वो आपको मिलेगी। जबकि असल में होता है कि आप पहले ज़मीन लेते हैं और ज़मीन लेने के बाद आप उस पर घर बनाते हैं ताकि आपकी मलकियत होता है। अब वहाँ पर अजीबोगरीब चीज़ें सामने आ रही हैं, इंश्योरेंस कंपनीज वहाँ पर हाथ नहीं पकड़ा रही। यानी आप ये देखें कि हमेशा से ऐसा होता है कि इंश्योरेंस कंपनीज आपको कहती हैं कि आपका घर जल जाए, आपका अपार्टमेंट जल जाए या कुछ हो जाए तो आपको पैसे मिलेंगे, उसकी वैल्यूज़ लगा कर देती हैं, उस वैल्यू के मुताबिक सारा काम होता है। लेकिन यहाँ अगर आप सूरत हाल का जायज़ा लें तो आप हैरान हो जाएंगे कि मामला बड़ा ही अजीबोगरीब है और बहुत ज़्यादा तबाहकुन है, जिसका आप और हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि कितना भयानक ज़्यादा मामला है। तो इस वक्त की सूरत हाल आप ज़रा देख लें कि मामला किस लेवल पर चले गए हैं और अगले कुछ अरसे के अंदर हालात ये बता रहे हैं कि कुछ इस साल 2025 में बड़ा तबाहकुन होने वाला है। देखिए आप जो मर्जी कहें कि गवर्नमेंट ने ज़मीन लेनी थी, बड़ी ताकतों ने लेनी थी, फलाना करना था, कोई रसूमात हुई हैं, कोई फलाना हुआ, कोई शैतानी ताकतों को बुलाना, जो भी आप कहते रहे, एक बात तय है कि 2020 के स्टार्ट के अंदर एग्जैक्टली ऑस्ट्रेलिया से लगने वाली आग, यहाँ आप देखें कि हज़ारों के हिसाब से जानवर मारे जाते हैं। देखिए असल में जब भी याद रखिएगा, चाहे जो मर्जी आप इसको रूहानी तौर पर समझे कुछ करें, जो तबाही होती है, जब नेचर की तबाही होती है तो वो बड़ी तबाहकुन होती है, उसमें शैतानी ताकतें खुश होती हैं। तो ये नेचर की तबाही, अब आप देखें जंगलात में कितने हशरात होते हैं, जानवर होते हैं, वो सारे राख का ढेर बन गए और आग इस तरह लगी नहीं सकती थी कि चुन चुन कर एरियाज में आग लगाई गई और साफ नज़र आ रहा है कि इनको तबाह किया। आप अगर मनाजिर गौर से देखें तो आपको लगेगा कि नहीं यार ये कुछ हमला हुआ है, कोई मिसाइल गिरा है, जैसे आपको गजा की
तबाही नज़र आती है, डिस्ट्रक्शन नज़र आती है, आपको एग्जैक्टली लगेगा कि ऐसी कोई सूरत हाल है। बहरहाल वहाँ के लोग बड़े अपसेट हैं और वो कह रहे हैं कि लेज़र या कोई भी चीज़ आप इसको कह लें, कुछ जो भी इस्तेमाल हुआ है, ये साल का आगाज़ था और आगाज़ अगर ये है पैगाम दिया गया है, ये पूरी दुनिया को लपेट में ले लेगा और ये ऐसी लपेट में लेगा, फिर उसके बाद मामला बड़े ख़राब होंगे। सो आने वाले वक्त में पता चलेगा कि हालात किस जानिब जा रहे हैं, चीज़ें किस जानिब जा रही हैं और तबाही के जो असरात हैं उनका लेवल और मरहला इस वक्त क्या होने वाला है। हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।